आराम से यहाँ पड़ी रहो, और यदि कुछ मूर्खता कर बैठी तो फिर स्वयं भुगतोगी। फूल रेणु की लाश को आज तक पुलिस नहीं ढूंढ पाई। वाणी की मांस मज्जा तक क्रोध से भस्म होकर रह गई थी। यह राक्षस फिर उसकी देह का स्पर्श करे, इससे तो अच्छा है वह स्वयं ही इसे ठिकाने लगा दे। इससे अच्छा अवसर अब मिल ही कब सकता था। चारों भी नहीं थी। पास ही रेल के स्टेशन से आते एक के बाद एक रेलगाड़ियों के आगमन प्रत्यागमन की सीटी वह नित्य सुनती थी। रजनीकांत के जाते ही वह द्वार खोलकर चुपचाप निकल गई थी। फिर कैसे कब किन किन गाड़ियों में दुबक कर बैठी वह बांकीपुर पहुंच गई थी, वह स्वयं ही नहीं जान पाई। वहीं उसे माणिक मिल गई थी। उस दिन की कांप रही सहमी बड़ी बड़ी आंखों वाली वही सांवली सामान्य सी किशोरी आज भरे भरे अंगों की छटा बिखेरती लावण्यमयी वाणी सेन थी। उसे यदि आज रजनी काका देखते कि छटा बिखेरती वह कैसी दिखती है तो निश्चय ही उनका हार्ट फेल हो जाएगा। चुलबुली बानी यह सुनकर कहती, ला पता दे तो एक चिट्ठी डाल दूं। माणिक से वाणी का ऐसा ही हास परिहास चलता रहता। पता तो दे देती बड़ी दी, गंभीर स्वर के साथ बड़ी बड़ी पुतलियों को भी गोल गोल घुमाकर वाणी कहती, पर एक साथ इतनी सारे सुंदरी भतीजियों को देखकर कहीं उन्हें कुछ हो गया तब? मेरे क्या 10-20 चाचा ताऊ हैं? फिर तो वाणी सेन के जो असंख्य दुलारे चाचा ताऊ थे उन्हीं के एक एक कर सब नाम गिनवाने लगती। उसकी सखियाँ और वाणी हंसती हंसती दोहरी हो जाती। अरे मरिया चुप करो अब बस। कभी अफरोज फिर चुटकी मारती, कभी सईदा चटर्जी काका, राय काका, घोष खोड़ो, दस्तीदार राजा चौधरी काका, टामस अंकल, डेविड अंकल। हाय राम, 10 फूल गया गिनते गिनते हमारी दम फूल गया गिनते गिनते हमारे वाणी सेन का तो आधा संसार इन ससुरे चाचों से भरा है। माणिक फिर एक छौंक लगाती, अरे उसको भूल गई क्या? कुमुद रंजन मंडल, वह तो इन सबका भी चाचा है। वही तो सुनता है इससे रविंद्र संगीत। वाणी रूठी बालिका का सा अभूतपूर्व अभिनय करती, ठुड्डी पर हाथ धरकर तुनक उठती। खबरदार बड़ी दी, जो मेरे बूढ़े से कुछ हुआ। आहारे, एक एक बाल सफ़ेद खांसता है तो पूरा डेंचर निकलकर दूर छिटकता है। मुंह से लहसुन की बदबू, लकवे के झटके से गर्दन ऐसी हिलाता है जैसे कथक का नचैया हो। ऐसा प्रेमी बड़े भाग्य से जुटता है बड़ी दी। शायद प्रत्येक प्रेमी के घृणित व्यक्तित्व को घुटकर नीलकंठ बनने की उस अपूर्व क्षमता से ही वाणी सेन माणिक की सबसे मुँहलगी सदस्य बन गई थी। माणिक कहीं भी जाती, वाणी सेन छाया की भांति उसके साथ रहती। पीली कोठी में एक से एक बिगड़ेल घोड़े आते, पर चतुर गहरेबाज की दक्ष वाणी सेन ही उन्हें अपने सधे चाबुक से साध लेती। पन्ना का पत्र पाकर क्रोध से बौखला गई थी माणिक। जब उसकी अनुपस्थिति में ही वो बड़े विश्वास से दिए गए चाबी के गुच्छे को मुंशी जी को सौंपकर भाग गई थी, तब क्या भागी नहीं जानती थी कि गुच्छे में तिजोरी की भी चाबी धरी है। उस तिजोरी का वैभव क्या कुबेर के कोष से किसी अंश में कम था? यह ठीक था कि मुंशी जी उसके परम विश्वासी कर्मचारी थे, पर नियत बिगड़ते क्या कुछ देर लगती है? मैं उससे साफ साफ कह दूंगी, जहाँ जाना है चली जाए। पीली कोठी में ऐसे नमक हराम छोकरी को कदम नहीं रखने दूंगी मैं। रात भर पैर पकड़कर वाणी सेन ने ही उसे मनाया था। लाख हो छोटी दी, तुम्हारी छोटी बहन है। फिर इस निगोड़ी कोठी में एक बच्ची की तो कसर है, देख लेना कोठी गुलजार हो उठेगी। वाणी सेन की भविष्यवाणी सचमुच में सार्थक हो गई थी। जब देखो तब वाणी उसे गालों से लगाकर गाती रहती,
कृष्ण कली आमी तारे बोले, कालो तारे बोले गाए रहे लोग। क्या ऐसे ही काले काजल में जेठ के महीने के साथ ही ईशान कोण पर नहीं गिराते? कि ऐसे ही आषाढ़ में काली कोमल छाया तमाल बन पर नहीं उतर आती? क्या ऐसे ही काली श्रावणी रजनी के बीच हृदय आनंद से पुलकित नहीं हो उठता? काली, कितनी ही काली क्यों न थी, मैंने उसके हिरनी सी काली आंखें देख ली हैं। यही गाना गाते गाते भाव विभोर हो प्रौढ़ दुलाल बाबू उसकी ओर एकटक ऐसे निहारने लगते थे कि वह स्वयं ही सिहर कर आंचल ठीक करने लगती। आज वह उस भूखी दृष्टि का अर्थ समझ चुकी है। बाणी, मुझे लगता है यह गाना तुम्हें ही देखकर लिखा गया है, उन्होंने पहले दिन कहा तो बाणी ने लजाकर माथा झुका लिया था। गोदी की नन्ही बच्ची को निहारती बाणी मन ही मन सोच रही थी, गाना मेरे लिए नहीं, इसके लिए लिखा गया है। असीम लाड़ और दुलार के बीच पल रही कृष्ण कली की मलिन कांति को माणिक के यूनानी उपटनों ने सचमुच ही उजला कर दिया था। छोटी दी, तुम्हारी लड़की का नाम अब बदलना ही पड़ेगा। देखती नहीं दिन पर दिन कैसा रंग निखरता जा रहा है निगोड़ी का। बानी समय पाते ही उसे गोद में लेकर बैठ जाती। कभी कभी रात को भी वह उसे संग सुलाने उठा ले जाती। कली, कृष्ण कली, अमार कालो चांद, अमावस्या, कितने ही अटपटे नामों से पुकारती बानी पागल सी हो जाती।